बताइए। मेरे को सर्वाइकल है 6 महीने से। शोल्डर, नेक और हेड में मुझे पेन होता है थोड़ा सा। मैं ऐसे करती हूँ। अभी कुछ टाइम पहले से तो मैं कॉम्बी फ्लेम वगैरह मेडिसिन ले रही थी तो ठीक हो जाता। लाइक एक बार मेडिसिन ली तो 10, 15, 20, 25 दिन के लिए ठीक हो जाता था, कुछ नहीं होता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि मैं मेडिसिन भी ले रही हूँ तो अंदर कंटिन्यू है मेरे को। कंटिन्यू और मैं ऐसे कर रही हूँ तो फिर कुछ झटका लगा था, चोट लगी थी? नहीं, कुछ नहीं, सडनली अपने आप आया? क्या सो के उठे तब आया ये आपको? हाँ। ओके। मैं थोड़ा सा लैपटॉप पे काम कर लिया, उससे हो गया। या नहीं, जब सो के जब आप उठे तब दर्द आया तो उस दिन रात में क्या आपकी मूवमेंट थी? खाना कितने बजे खाया, कितने बजे सोए थे? मेरे को भी ऐसे बिल्कुल नहीं याद, ऐसा बट हाँ मेरे को काफी पहले। या कोई डांस वगैरह या कोई नहीं, ट्रैवलिंग ऐसा कुछ भी नहीं है? कोई एक्सरसाइज? नहीं, ऐसे एक्सरसाइज ऐसा कुछ नहीं, सडनली मतलब आप नॉर्मल जैसे आप डेली अपना खाना खाते हैं, सोते हैं, ठीक सोए, हाँ। सवेरे उठे तो सर्वाइकल आपको हाँ, पेन मतलब अकड़न फील हुई? हाँ, पेन फील हुआ बेसिकली। ऐसे धीरे धीरे थोड़ा धीरे बढ़ता गया। और अभी तो क्या है कि मेडिसिन ले रही हूँ मैं तो 4-5 घंटे आराम। 5 घंटे आराम हो जाता है। तो क्या आपको उससे पहले कभी स्टमक में कोई क्रैम्प आना या लोअर स्टमक में पेन आना, ऐसा कभी कोई फील नहीं हुआ? कहीं बॉडी में कहीं और किसी मसल में क्रैम्प आना? ऐसे तो मुझे बिल्कुल याद भी नहीं। राइट पेन है, लेफ्ट? राइट ज़्यादा है, लेकिन अभी मैंने जैसे मैं कल से एक्सरसाइज कर रही हूँ तो अभी ये भी दुख रहा है। ये भी दुख रहा है, मतलब कि आपको राइट में भी है? मार्क लगा सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं? ये लेफ्ट में भी है। ओके। ये अभी यहाँ कोई दर्द नहीं? राइट लेफ्ट यहाँ पे कोई राइट लेफ्ट यहाँ पे? हाँ। दोनों साइड? इस साइड ज़्यादा। राइट में ज़्यादा, लेफ्ट में कम। देन यहाँ पे? यहाँ फील हो रहा है, दोनों साइड ही फील हो रहा है। दोनों साइड बराबर है। ये वाला? हाँ। ये भी दोनों साइड बराबर है? राइट साइड ज़्यादा। तो राइट साइड बराबर है। यहाँ पे कुछ? राइट? ये भी राइट? दोनों इकट्ठे ही। ये दोनों बराबर है। ये वाला? हाँ, यहाँ तो ये तो पूरा रहता है। पूरा राइट हाँ, लेफ्ट? दोनों। एंड दिस वन? हल्का। हल्का, दोनों साइड बराबर है। ये? नहीं, यहाँ पे ये कुछ नहीं है, ये सब नॉर्मल है। जब ज़्यादा पेन होता है तो यहाँ तक पहुँचता है। तो आप कुछ खाना वाना कुछ नहीं खाते? इतना मसल सारे लूज हैं आपके, प्रोटीन नहीं खाते? देखिए ये हाथ थोड़ा टाइट है, हाँ? हाँ। और ये थोड़ा फ्री है, पीछे चला गया, हाँ। है ना? ये देखो, ये यहाँ आके आपको लग रहा है कि खिंचाव शुरू हो गया। लोअर बैक में आता है इधर, राइट में पेन, लेफ्ट में या राइट में? कोई बैक में कोई पेन नहीं है, राइट में आता है? बस जब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम दर्द होने लग जाता है तो मुझे पूरा ऐसे पेन फील होता है। राइट में फील होता है? राइट साइड ज़्यादा होता है। तो 5 ग्राम प्रोटीन मिलेगा, चाहिए। चलो उल्टा देखो। कि अगर कोई एमआर चाइल्ड है उसका भी जो बिल्कुल डैमेज है, उस बच्चे को ट्रीटमेंट करा, क्योंकि वो बहुत खतरनाक चीज है जी। बच्चे को कुछ नहीं पता, माँ बाप जो है ना पूरी लाइफ कर दो ना, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, कर दो ना। मुझे अभी कितना ट्रांसफर करना है?
हाँ जी। लेडीज से नहीं पूछा जाता कितने डाल दो, पर जितना मन करे उतने डाल दो। इंस्टेंट वाला कर लो, उससे पूछ लो IMPS इंस्टेंट आएगा या मिक्स करा रखा है ना अलग अलग। मैं सब अलग अलग रखा है। मैंने भी कर रखा है यार, पर डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा। पहले हम तो कर रहे हैं, हम तो कई दिन चिन अप, ऊपर देखो ना, ऐसे रख लो, छोड़ दो, लूज छोड़ दो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो कर दो, और ढीला छोड़ो। बस शादी के टाइम पे फोन बोलते हैं। ये है अभी थोड़ा सा आगे करते हैं। ओके जी, बड़े होंगे। जब करती तो सारी हो जाती है, पर लेकिन ये जो कमरे हैं और ये पे पूरी लाइफ का सेव करती है, हेल्थ पे खर्च होने वाला खर्चा। एक गिलास पे हमारे एक अंकल जी हैं बराबर, उन्होंने क्या आप कैलकुलेट कर लो, आपने कितना बेल का जूस पिया, 250। हाँ? बेल का चूरन आता है? नहीं, उसका जूस बहुत बढ़िया लगता है। बेल का ना? हाँ। सारे लॉकडाउन पिया, तुम्हारे यहाँ बहुत होता है ना? राजस्थान में हम बहुत कहते हैं एक बोतल जूस लेते हैं। अब वो तरबूज के लालच में हमें रोज एक बड़ी बोतल करके 2.5 लीटर की जूस बेचते थे, हम एक फाँक काट के तरबूज मम्मी है साथ ही फाँक आपकी भी हो जाएगी काट के, और मैं कहती हूँ कि जब आप तरबूज लेने आओ ना और पता है 4 बजे आके हम तरबूज काट कर उनका सजा कर रहे हैं, मैं तो आपका तरबूज कटा बोतल लाए के यहाँ नहीं आया, लाए तभी मिलेगा। अभी मिलेगा। बच्चों ने कह दिया अंकल जी बिल्कुल नहीं मिलेगा जब तक आप दूसरी लाएंगे। गधे के ना गर्दन पे डंडा बांध दो और गार्डन लटका दो। हैं? वो कहते हैं मत ले जाओ, हम ना निकालें, आप खाली पेट हो जाए। गार्डन देखता रहेगा, दौड़ता रहेगा। ये वीरू जो है इसको 7 साल का एक्सपीरियंस, अपना बैच का टॉपर है, अपने बैच का टॉपर है। आप कहीं फिर सबके स्टूडेंट्स काम कर रहे हैं, 2 दिन में ट्रेन किया हल्का फुल्का और चलो जी आराम से। हमारे पास वो बंदा भी ट्रीटमेंट लेने आता है, पिछली बारी में भी और इस बारी में भी। तो आपका ऑब्जर्वेशन है। दूसरा एक काम आपने क्या करना है, एक ना सिक्के डाल दो, पहले एक उंगली से पलटना, फिर दूसरी से, फिर तीसरी से, फिर चौथी से। दूसरी एक्सरसाइज एक धागा ले लो, पतला बांध दिया, पहले एक उंगली से, फिर दूसरी उंगली से, फिर तीसरी उंगली से, फिर चौथी उंगली से। तो ये पहली उंगली से जो करना है 50 बार पहली उंगली से, 50 बार दूसरी उंगली, 50 बार 40। ये हमने जो आपका ये राइट का पेन था, ये राइट लेफ्ट का ये पेन है अभी आपको? दुखन है, उतनी है पहले जितनी कम है? देखिए आज तो मुझे उतनी नहीं है, नहीं, जितना अभी हमने चेक किया था ना अभी ट्रीटमेंट से पहले आपका इधर, उतना ही है, कम है? सेम ही है। ये वाला ठीक है, बोला कुछ? यही दर्द दे रहा था आपको आपकी लोअर बैक में लेफ्ट साइड। ये पकड़ कस के। ये है दर्द है ना?
इधर सूजन भी है आपको, ये देखो। हाँ मुझे लग रहा है 2-3 दिन से। ये भी पूरा स्वेल्ड है। आउच। रिलैक्स, इजी। इजी हुआ है? ये है अभी, है ना? वो दोनों है। आउच। ओके। अपनी जो प्रॉब्लम है वो, और कैसा आप अपनी दिक्कत के साथ डील कर रहे थे और सॉल्यूशन ढूंढ रहे थे, थोड़ा ब्रीफ में बताएंगे। मैं इंटीरियर डिज़ाइनर हूँ और मेरे को लैपटॉप पे काम करना पड़ता है। तो लैपटॉप पे स्टार्टिंग में काम करने से मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन धीरे धीरे जैसे काम बढ़ा तो लाइक मैं अगर 2 घंटे काम करती हूँ तो यहाँ पे शोल्डर में दुखान होनी स्टार्ट हो गई थी, फिर शोल्डर से नेक में, नेक से पूरे हेड में, और फिर धीरे धीरे हाथों तक दर्द रहने लगा। तो मैं पहले क्या करती थी, पेन किलर ले लेती थी, तो 5-6 आवर्स तक दर्द गायब हो जाता था। 1-2 पेन किलर से कई महीनों तक दर्द नहीं आता था। अभी 6-7-8 महीने से ऐसा हो रहा था। लेकिन अभी 1 हफ्ते से मैं पेन किलर ले रही हूँ। 5 घंटे बाद पेन किलर का असर ख़त्म होने के बाद दर्द फिर से वापस कंटिन्यू वैसे क्या वैसे ही आने लग गया। तो अभी मुझे चक्कर आने लग गए, ब्लैकआउट होने लग गया थोड़ा। तो अभी जैसे मैंने ट्रीटमेंट लिया तो मेरी पूरी बॉडी फ्री फील कर रही हूँ मैं। तो आप हमारे ऑडियंस को क्या मैसेज देना चाहेंगे? You should come and give it a try. It will worth it. Medicine is a solution? No. Medicine is not a solution. Not definitely. Why? Because it's about bones and muscles. And So- setting adjustment also. And it's about lifestyle changing. Yeah. Okay. Thank you. Ouch! Ouch!